बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हमारे पास आई है आइसक्रीम मशीन, जो कि बहुत सी स्मॉल सी मशीन है, लेकिन इसकी वर्किंग बहुत ज़बरदस्त है। तो इसकी एलसीडी का इशू था जो हमने रिपेयर कर दिया है। इसकी पावर सप्लाई में मसला था, पीसीबी को हमने रिपेयर किया है। एलसीडी ऑन हो गई है इसकी। आप देख सकते हैं डबल मोटर, डबल सेंसर, डबल टैंकर और डबल ही इसमें कंप्रेसर लगा हुआ है। बहुत ही अच्छी मशीन है ये। तो इसका अब हम एलसीडी को चला के ऑन करवा के चेक करते हैं। तो ये हमारी एलसीडी हो गई है ऑन, और इसकी सेटिंग्स चेक करते हैं। पहला कंप्रेसर जो है वो उसे ऑन कर देते हैं। तो आपके सामने टेम्परेचर चल रहा है, हॉपर टेम्परेचर, सिलेंडर टेम्परेचर -3 है। अब इसके वोल्ट, एम्पेयर वगैरह, वाटेज वगैरह वो भी इधर से ही हम चेक कर सकते हैं, दोनों कंप्रेसर्स के। तो अब इसके पैरामीटर्स में जाके, इसके पैरामीटर्स में हम आइसक्रीम कितनी हार्ड रखनी है, कितनी सॉफ्ट रखनी है, कितनी देर बाद स्टैंड बाय पे लेके जाना है इसे, वो एवरीथिंग जो है वो एम्पेयर वगैरह हर चीज़ इसे सेटिंग में हम सेट कर सकते हैं।